देखिए भाइयों, ये लौंडा हमारा ये एंगल काट रहा है इस डेट के लिए। ये हमारी दुकान है भाइयों, ये दुकान पर हमारा ये काम चल रहा है। देखिए इस पर हमने वेल्डिंग कर दी है अभी। ये आए थे हमारे पास, ये देखो दो रखे हैं टेंट के हैं, ये जंगला खड़ा हुआ, ये हमारा एक गेट पड़ा हुआ है, ये काठ का गेट है, देखो कितना बड़ा है। और इसके ऊपर ये दूसरा गेट रखा हुआ, हमने फरमा बना लिया, इसमें ये पट्टी लगेगी। और लौंडे ने हमारे ने एंगल काट दिया, ये हटा रहा है, ये कटर को ये हो रहा है। अब मैं इसको मिस्त्री बनाऊंगा। इसको देखो ये इधर ये रख दिया है, अब इधर देखो ये खड़ा हो गया है, अब मेरी तरफ देखेगा ये। अभी देखो देख लिया, ये हंस गया। अब ये दुकान पे चढ़ रहा है सीढ़ियों पे, ऊपर ये हमारी दुकान है। देखिए भाई ये दुकान है, ये दुकान पे चढ़ता गया, ये घुस गया और इसने कुछ ये पकड़ लिया, एंगल खींचने लग गया। ये देख लिया, ये हमारा कांटा है, ये हमारी जाली है, ये हमारा माल बड़ा पड़ा हुआ है दुकान में। और देखो ये एंगल देखो कैसे ले जा रहा है, और ये नीचे ले जा रहा है, दुकान है नीचे, माल देखो वो हमारा वो रेट का काम है। ठीक है, अब ये हमारी देखो ये चारपाई है, ये हमारा माल है, इसमें भर दिया हमने। और ये हमारा कुर्सी पड़ी हुई है, ये हमारी चारपाई तकिया, ये हमारी चादर लगी हुई दीवार के सारे, ये हमारा माल कोने में कटा हुआ रखा है। अब देखिए भाइयों, ये इससे हम अपना हिसाब और किताब करते हैं। ये जब रात हो जाती तब ये वाला हम अपना बड़ा वाला बल्ब लगाते हैं। इसके ऊपर ये देखो ये चादर नालीदारी है, जाली भी है। ये हमारा दुकान का एड्रेस है, ठीक है, इसको देख लो, ये लिखा हुआ हमारा नंबर है। ये है श्री बागेश्वर बालाजी आयरन, ठीक है, वेल्डिंग वर्कशॉप। ये हमारा देवस्थान है, ठीक है। इसमें हमारे सारे औजार रखे हैं, देखो ये इसके नीचे भी हमारा सामान पड़ा हुआ है। इसके देखो ये देखो भाई, ये हमारा टिफ़िन यहाँ रखा हुआ है, क्योंकि हमने बोला था ना खाना खाने के लिए, इसलिए अब हम यहाँ बैठ गए। अब हमारा वीडियो